फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है किरण। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक और सैलेड। बहुत ही हेल्दी सैलेड है और आपको बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगेगी। अगर आप डाइटिंग करते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट है। तो देखिए हम किस तरीके से बनाते हैं। उससे पहले कहना चाहती हूँ, प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। आइए हम बनाते हैं। मैंने एक बाउल ले लिया है। इसके अंदर मैं यहाँ पे हाफ डाल रही हूँ बॉइल्ड आलू और साथ में मैंने छोटे पीसीस पे यहाँ पे कट किया हुआ है खीरा। और आप देखेंगे मैंने यहाँ पे मोट दाल ली हुई है जो अंकुरित है, साथ में स्वीट कॉर्न है। इनको मैंने बॉईल कर लिया था 1 से 2 उबाल के लिए अच्छे से। ये हाफ कुक है, ये अच्छे से ना तो गले हैं और ना ही ये बिल्कुल खड़े हैं। अब इसमें मैं यहाँ डाल दूँगी नींबू का रस। मैंने यहाँ 1 नींबू का रस लिया है। साथ में मैंने काला नमक लिया है और मैं यहाँ पे चाट मसाला डाल रही हूँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैंने यहाँ 1/4 चम्मच चाट मसाला लिया है। अगर आप कम पसंद करते हैं तो कम डालें। आप काली मिर्च भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, काली मिर्च का पाउडर। अब मैंने यहाँ पे रोस्ट करी हुई ली है कस्तूरी मेथी थोड़ी सी, और साथ में मैंने यहाँ पे लिया देसी पुदीना जो मैंने इस तरीके से रोस्ट कर लिया है और इसको क्रश करके इसके अंदर मिक्स करूँगी। इससे इसका फ्लेवर और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसके अंदर वो डाल देंगे हम और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हम इसको सर्व करेंगे। साथ में इसके साथ अब ऐड करेंगे हम यहाँ पे, अगर आपको दही पसंद है तो आप इसके ऊपर डाल सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। और लीजिए टमाटो के साथ गार्निश करके हमारी सैलेड रेडी है। आपको कैसे लगी ज़रूर बताइएगा। हम फिर मिलेंगे एक और रेसिपी के साथ।